बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, ये गेमिंग पीसी आया है, एक कूलर मास्टर की केसिंग है और एमएसआई का मदरबोर्ड लगा हुआ है। ठीक है, और एमएसआई का जो है ना ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है और ये पावर सप्लाई लगी हुई है इसको तकरीबन को 350-400 वाट की। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये पावर केबल इसकी प्लगिंग की है। ये पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ, चेक करें। पावर वाला बटन पुश किया है लेकिन ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा। बिल्कुल डेड कंडीशन में हमें आया, ये पावर ऑन नहीं हो रहा। तो चेक करेंगे इसको प्रॉब्लम किस एरिया में आ रहा है, मदरबोर्ड में है या सप्लाई में है। ठीक है, इसको वेरीफाई करना पड़ेगा क्योंकि किसी किस्म की कोई स्विचिंग नहीं ले रहा ये। तो वेरीफाई करने के लिए इसको कंप्लीट जो है ना चेक करेंगे, सप्लाई चेक कर लेंगे पहले, उसके बाद फिर मदरबोर्ड चेक कर लेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको चेक करते हैं।